ना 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 वहाँ जाओ ना, नहीं मरी चलते हैं। अरे यार क्या करते हो? अबे धक्का दबा दबा हम थक गए हम। स्टार्ट करने के बाद ही कोई अरे बाबा खोपड़ी पिड़ा लगी बे। नैना तो मिले हैं जेबा जे फुर फुर हवा उड़ी फुर फुर। चल आ गया। आ गया। मम्मा से बताऊंगा जाके कि देखो कैसी जगह पे हमको फंसा दिया कुत्ते ने। हाँ मम्मा देखो देखो कैसी रास्ता भेज दो पत्ती खाएंगी मम्मी को। देखो ठोक दिया। हाँ अभी कितनी दूर है? हम थक गए। सर दर्द होने लगा। ऊपर नीचे डारा कर दे ना। चलो कहाँ गया? चलो हेलमेट कहाँ हटा रहे हो? गर्मी लग रही है। कितने बड़े बड़े पत्थर हैं बेटे। ईंटों से बना हुआ है। पहले के जमाने में कितना अच्छा बनवाते थे है। टूटता भी नहीं है। ईंट का ईंट निकाला है देख ना। प्योर सीमेंट लगी पागल। प्योर सीमेंट लगी है। केवल सीमेंट लगी है। मोरंग थोड़ी ना है। प्योर सीमेंट का बना है। बना दिया इस देखो कितना अच्छा बनाया है। देख चाहे प्योर सीमेंट लगी है। पुल है ना पुल बनाया होगा। हाँ तो यहीं का तो टूटा है ना। वही पत्थर तो है रखने के लिए। अब मगर मजबूत बनाएंगे है ना। पता नहीं कहाँ कर रहे हैं। बंद है वो पुल ना बनी ऐसा रही। पता नहीं तुम तो पहली बार गए होगा। हाँ ये रोड पहली बार दी होगा खचर पचर वाली। को बताए रेस को बताओ रेस इधर तो कई दिन चलो तो इधर तो देर लग रही। इधर तो बहुत जल्दी उधर तो बहुत बैठे हैं गाड़ी में आने वाला। चलो रोड में चलो भाई। रोड में तो 5 रुपये हैं कल खवा दो कुछ। सुबह से बिना कुछ खाए पिए घूम रहा मेरी वजह से। अच्छा खासा जा रहे थे। हाँ नमकीन ले लो जाके। नहीं लोगे? हाँ पैसा बोला मैं को तुमका तो नहीं मिला यार ना। पैसा अपने गाँव में झोले में देख सकता है।
हाँ 10 रुपया का लो तुमने खाइयो खाइयो खाइयोगी ना अंकल जी 5 रुपए की नमकीन दे दीजिए वो कुरकुरा कितने मिलेगा सिक्का भी दे दीजिए 5 रुपया भैया सिक्का दूसरा है नहीं चलेगा चलिए चला ले अरे वो मुश्किल है कहीं ना मुश्किल है नहीं है का दूसरा देखो नहीं है अरे यार तो नहीं है नहीं है का कहाँ है अरे यार ना ले दिखा बताइए दो है नहीं होगा नहीं है पैंट में देखो पेन नहीं है चल जाइए चला ले चलो नहीं है तो ना चलो जब चलेगा ही नहीं तो कहाँ सही रहे चलेगा नहीं सिक्का पता नहीं कहाँ से उठा लाए हो नहीं है हमारे पास हम कहाँ लेके आए थे सर वहाँ ले ले ना दे पर बिना बेचते नहीं पता कहाँ से जाना है हाँ तो यार अब मालूम चली सकता है देर तो लग देर नहीं फिरेगा हमारा पैंट गंदा कर दिया सालों कमीनों मूर्खों देखती यही पैंट अबे हाँ एक्सीलेटर क्या पकड़ लिया था पहले घुमा दिया था एक्सीलेटर तो चल दिया थी अभी पेपर में तो एक क्वेश्चन बता दिया था